महिला बैंगन खाकर ट्रेन की बाहर पटरी पर फेंक देती है। रात में बारिश होती है और बंजर जमीन पर बैंगन को थोड़ी नमी मिल जाती है और कुछ दिनों में बैंगन का पौधा अंकुरित होकर बाहर निकल आया। लेकिन धूप के कारण जल्द ही पौधा सूखने लगा और सारी पत्तियां नीचे गिर गईं। तभी एक जेबरा रोज आता और थोड़ा थोड़ा पानी डाल देता। कुछ महीनों में पेड़ बड़ा लंबा बैंगन का पेड़ बन गया और फिर सभी जानवर और जेबरा ने अपना बसेरा उसी पेड़ के नीचे कर लेता। फिर एक दिन एक जेसीबी वाले ने पेड़ को उखाड़ कर फेंक दिया। फिर जेबरा देखकर बहुत रोया क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब